रूपा जी, आज हम आपके लिए शायरी का रिंगटोन वीडियो लेकर आए हैं। रूपा जी, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। रूपा जी, इतना दिल से ना लगाया करो मेरी बातों को, इतना दिल से ना लगाया करो मेरी बातों को। कोई बात दिल में रह गई, कोई बात दिल में रह गई तो हमें भुला नहीं पाओगे, तो हमें भुला नहीं पाओगे। रूपा जी, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा रूपा जी, और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।